आज हम कहीं जा रहे थे तो सुबह-सुबह हम जल्दी से उठ के नीचे सड़क पे आ गए और यहाँ पे हमारे भैया गाड़ी ला रहे थे तो हम उनका वेट कर रहे थे कि कब आएँगे तो हम कब जाएँगे। फाइनली वो आ गए और हम यहाँ अपने छोटे से बाज़ार में मार्केट में पहुँच गए और आप हमारे साथ बने रहे ताकि आपको भी पता चले कि आज हम कहाँ जा रहे हैं। और ये देखो ऊँची-ऊँची पहाड़ियाँ, ऊँचे-ऊँचे आप ये नज़ारा देख के आपको गेस हो गया ही होगा कि हम कहाँ जा रहे हैं। काफ़ी ही वंडरफुल नज़ारा था वहाँ का, बहुत ही मतलब बहुत ही मस्त। हमें इस सफ़र में काफ़ी मज़ा भी आया और काफ़ी डर भी लगा क्योंकि इतनी ऊंची-ऊंची पहाड़ियाँ और यहाँ पे कभी भी लैंडस्लाइडिंग। और अब हम पहुँचे एक प्यारी सी जगह पीर गली, वहाँ पे हम उतरे, हमने कहवा पिया और दुआ मांगी और वहाँ से हम निकल पड़े कश्मीर के लिए और फाइनली हम कश्मीर पहुँच गए।